अरे मालिक, ये चाकू दिखाकर हमको डराना चाहते हो? हम नहीं डरते हैं आपसे। मालिक यार, खुजली हो रही तो आप अपना पिछवाड़ा छीलिए ना, आप हमारा पिछवाड़ा काहे छील रहे हो? अरे दोस्तों, हमें इस चीज का नाम नहीं पता, क्या आपको पता है? तो कमेंट कर जल्दी जल्दी बता दो। अरे तेरी, ये तो मालिक नहीं, ये तो जादूगर है साला, पता नहीं कैसे बिना लाइटर और माचिस के आग जला रिया है। अरे वाह मालिक, ये तो कमाल का सर्वाइवल स्किल है। अगली बार से हम भी कहीं बाहर जाएंगे ना, तो हम भी इसी तरह से आग लगाएंगे। तो इसी बात पर अपने मम्मी पापा से प्यार करने वाले वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दो।